Good morning UKG class. Today we are going to read English Reader. Now open your book, page number 11. Sound of vowel I. Students, हमने लास्ट वीडियो में किया था vowel A and E. एंड इस वीडियो में हम करेंगे साउंड ऑफ वोवल आई. उससे पहले हम वी विल पुट द डेट, क्लास वर्क, देन स्टार्ट अवर वर्क एंड रीड अवर बुक रीड करेंगे. नाउ लेट्स स्टार्ट. साउंड ऑफ आई. ठीक है, स्टार्ट करें. क ई ट ई काइट. ब ई ब बिब. आई का साउंड होता है ई. सो जब हम बोलेंगे तो हम ई की आवाज़ ही आनी चाहिए. न ईब निब. फ ईश फिश. र ईंग रिंग. ब ईन बीन. क ईड किड. ज ईप जिप. ओके स्टूडेंट्स, ये आपको रीड करने हैं. रीड एंड स्पीक अलाउड. इन यानी कि जिनके लास्ट में इन का साउंड आता है. ब ईन बीन, न के साउंड वाले. स ईन सीन. ट ईन टीन. ह ईन हीन. क ईन कीन. प ईन पीन. फ ईन फीन. सेम आई टी इट, जिसके लास्ट में ट का साउंड आता है. जैसे फ ईट, ट का साउंड आया ना, फिट. ब ईट बिट. स ईट सिट. प ईट पिट. ह ईट हिट. क ईट किट. ल ईट लिट. हमने बच्चे इसको साउंड के साथ रीड करना है. ओके, अब आई और डी वाले साउंड के. ब ईड बिड. ड ईड, जिसके साउंड में लास्ट में ड की आवाज़ आती है. देखो, ड ईड डिड. ह ईड हिड. क ईड किड. ल ईड लिड. म ईड मिड. र ईड रीड. ऐसे ये है सेम. आई पी, जैसे प की आवाज़ आनी चाहिए. ड ई प डिप. स ई प सिप. न ई प निप. ज ई प जिप. ग री प ग्रिप. क ई प किप. प ई प पिप. एंड लास्ट रो इज इल, जिसके साउंड में जिसकी आवाज़ में इल आता हो लास्ट में. ब ईल बिल. फ ईल फिल. ह ईल हिल. प ईल पिल. ग ईल गिल. म ईल मिल. फ ईल फिल. ऐसे ही जैसे मैम ने आपको साउंड्स के साथ रीड करवाई है बच्चे, आपने भी ऐसे ही रीड करना है. आपने डेट ज़रूर डालनी है ताकि आपको याद रहे कि हमने इस डे को ये वाले बुक वाला पेज जो है रीड किया था. ओके, थैंक यू.